इन जयपुर जयपुर राजस्थान में पहली बार हम एलसीडी एलईडी रिपेयरिंग का कोर्स करवाने जा रहे हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो HKIT राजा पार्क जयपुर में संपर्क कर सकते हैं। राजस्थान में पूरे राजस्थान में एलईडी एलसीडी का कोर्स कोई नहीं करवाता हमारे अलावा, और सबसे सस्ते रेट में हम कोर्स करवाते हैं मात्र 12,000 रुपये के अंदर, जिसमें 3 महीने की ट्रेनिंग होती है। पूरा एलईडी एलसीडी रिपेयरिंग का कंप्लीट कोर्स आता है। आज मैं स्टार्टिंग आपको ऑनलाइन भी मैं सिखाऊंगा, ऑफलाइन भी मैं सिखाता हूँ। ऑनलाइन में आज स्टार्टिंग करते हैं अपन एलईडी रिपेयरिंग की, जो आजकल आ रही है। ये अपनी एलईडी है ये, और इसके पार्ट्स की नॉलेज में करवाता हूँ आपको पूरी। ये स्पीकर है एलईडी का, ये ऑन ऑफ स्विच है, ये वॉल्यूम के बटन है, ये एनालॉग सर्किट है और आजकल डिजिटल सर्किट आने लग गए हैं। ये डिजिटल सर्किट एनालॉग यानी पावर सप्लाई भी बोल सकते हैं इसको आप, पावर सप्लाई जो अपने डिजिटल सर्किट को देगी और अपना सिस्टम ऑन होगा, ठीक है। और ये इसका सर्किट है, सॉकेट, ये पत्ते हैं इसके, पैनल है, ये तो सारा पैनल है। पैनल से पत्ते से कनेक्टिविटी, डिजिटल सर्किट को जो ऑन करने वाला बोर्ड, ये पावर बोर्ड, ये कंप्लीट है। और इसके कोर्स हम चालू करने वाले हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप HKIT में संपर्क कर सकते हो। मोबाइल नंबर है 9982055449। और इसके अलावा हम ऑनलाइन भी सिखाते हैं। यूट्यूब चैनल है HKITI जयपुर में आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं।